मौसम में हुए परिवर्तन के कारण सेवाधाम आश्रम के 1 दर्जन से अधिक बच्चे सर्दी, खांसी और बुखार का शिकार हो गए। बदलते मौसम का असर सबसे अधिक बच्चों को देखने को मिल रहा है। शासकीय व निजी अस्पताल में उपचार के लिए बड़ी संख्या में बच्चे मरीज के रूप में दिखाई दे रहे हैं। ऐसा ही एक नज़ारा जिला अस्पताल में देखने को मिला। यहाँ सेवाधाम आश्रम के करीब 1 दर्जन से अधिक बच्चे उपचार के लिए पहुंचे। जिला चिकित्सालय के शिशु रोग विशेषज्ञ डॉक्टर एस.के. जैन ने जानकारी देते हुए बताया कि सेवाधाम आश्रम से आए बच्चों को सर्दी, खांसी व मामूली बुखार है, कोई गंभीर विषय नहीं है, सभी को उपचार दिया जा रहा है। सर्दी, खांसी, बुखार के मरीज ज़्यादा आ रहे हैं बच्चों में। कुछ बच्चे सर्दी, खांसी के साथ उल्टी और दस्त के भी आ रहे हैं। तो ये जब भी मौसम बदलता है तब ऐसे लक्षण वाले बच्चे ज़्यादा बढ़ जाते हैं। अभी ऐसी कोई सीरियस प्रॉब्लम नहीं लग रही है, लेकिन प्रॉब्लम तो है। क्या सावधानियां माता पिता को उसमें रखना चाहिए? बस मास्क का अधिक से अधिक प्रयोग करें, हाथ धोते रहें, ठीक है, और ऐसी भीड़ वाली जगह पर ना जाएं जहाँ पर सर्दी खांसी के बच्चे ज़्यादा हों या इन्फेक्शन के चांसेस ज़्यादा बढ़ जाते हैं। इन दिनों स्कूल के एग्जाम्स भी चल रहे हैं, तो क्या बच्चों मास्क का प्रयोग करें। मौसम में जब भी बाहर निकलें, रात को निकलें, तो थोड़ा सा पूरी तरह से कपड़े पहन के निकलें। तो सेवाधाम से भी 10-15 18 बच्चे यहाँ पर आए थे, किस तरह के शुरुआती लक्षण उनमें मिले और क्या सामने आ रहा है? उनमें सर्दी खांसी के मरीज थे ज़्यादातर, ऐसा कोई सीरियस मरीज नहीं था। सर आपका नाम बता दीजिए। डॉक्टर एस.के. जैन, शिशु रोग विशेषज्ञ।